रुको, अगर दुश्मन तुम्हें देख ही न पाए तो लड़ाई अपने आप जीत ली जाती है। नंबर ए, लीफ इंसेक्ट। ये कीड़ा बिल्कुल सूखे पत्ते जैसा दिखता है। हवा में हिलते पत्तों के साथ खुद को मिलाकर ये दुश्मन की नजर से पूरी तरह गायब हो जाता है। इसे ढूंढ पाना लगभग नामुमकिन है। नेक्स्ट, स्नो लेपर्ड। बर्फीले पहाड़ों में इसकी खाल ऐसे घुल जाती है कि सामने से गुजरते शिकार को भी पता नहीं चलता। एकदम सही पल पर हमला और शिकार को भागने का मौका नहीं मिलता। नेक्स्ट, ऑक्टोपस। ये सेकंडों में रंग, बनावट और आकार बदल लेता है। कभी चट्टान, कभी रेत, कभी समुद्री घास। दुश्मन पास होता है लेकिन ऑक्टोपस दिखता ही नहीं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपना छोटा भाई समझकर सब्सक्राइब जरूर कर देना।